नमस्ते दोस्तों, अभी तक हमने ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन विद कांस्टेंट कोएफिशिएंट लैपलास ट्रांसफॉर्म की हेल्प से सॉल्व किया। उसके बाद ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन विद वेरिएबल कोएफिशिएंट्स एंड देन वी डिस्कस्ड साइमल्टेनियस ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशंस विद द हेल्प ऑफ लैपलास ट्रांसफॉर्म। नाउ इट्स टर्न टू solve partial differential equations with the help of Laplace transforms. Yes, partial differential equations can be solved using Laplace transform. Suppose uxt is a function of two independent variable x and t, then we can differentiate these to get partial derivatives ux, first order partial derivative with respect to x, first order partial derivative with respect to t, second order partial derivative with respect to x, del 2 u by del x square, second order partial derivative with respect to t, del 2 u by del t square, mixed second order partial derivative del 2 u by del x del t. The partial differential equation which involve these partial derivatives, which are functions of u depending on x and t. We will solve such partial differential equations. The procedure is, we apply Laplace transform to partial differential equation that we have to solve, and when we apply initial or boundary conditions given in the problem, then partial differential equation transforms to ordinary differential equation of order 1 or order 2 in U, capital U, which is Laplace transform of u function of x and t. जिस तरह से हम लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ एफ ऑफ टी, स्मॉल एफ ऑफ टी को कैपिटल एफ ऑफ एस से रिप्रेजेंट करते थे, उसी मेथड से ये स्मॉल u का लैपलास ट्रांसफॉर्म कैपिटल u से रिप्रेजेंट किया जा रहा है। x रिमेन एज इट इज एंड वेरिएबल t जब लैपलास ट्रांसफॉर्म अप्लाई कर दें तो दैट विल बी फंक्शन ऑफ पैरामीटर एस। नाउ दिस इक्वेशन इन कैपिटल यू विच इज फंक्शन ऑफ एक्स एंड एस कैन बी सॉल्व्ड। नाउ सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन विल कंटेन आर्बिट्ररी कॉन्स्टेंट्स विच वी कैन डिटरमाइन by using conditions on capital U. अब ये जो conditions on capital U है ये कैसे मिलेंगी? तो जो conditions u x t के लिए problem में दी गई होगी, क्योंकि original equation में तो ये function है u x t, तो ये conditions पर we operate Laplace transform to find conditions on u x t and then the result will be in terms of uxt, uxs, but we want small u, which is function of x and t. So we take inverse Laplace transform on uxs to get solution of given partial differential equation in terms of small u, which is function of x and t. Before solving problem, we have to see some results. Those are very standard results. Let us see. Theorem says, let u x t be a function
define for t greater than 0 for all x belongs to closed interval AB. Then following four standard results hold. Laplace transform of partial derivative of order 1 with respect to t is u, capital U, which is Laplace transform of small u with s, s u, or we can say that s Laplace transform of u, small u, minus u when t equal to 0, x as it is. So this is similar to Laplace transform of function of one variable, Laplace transform of f dash t को हम लिखा करते थे s Laplace transform of f of t which is capital F of s. यहां पर ये capital U is function of x s है, capital U is function of s which is Laplace transform of small u. So s Laplace transform of this u, small u, minus u at 0, t equal to 0, x as it is. Second result is Laplace transform of u with respect, Laplace transform of partial derivative of u with respect to x is ddx of Laplace transform of u. मतलब हम ऐसा कह सकते हैं यदि Laplace transform को एक operator treat किया और ये del del x partial derivative with respect to x है, तो ये exchange हो जाएंगे, interchange हो जाएंगे. ये डी डेल डेल एक्स बाहर होके डी डी एक्स और एल ऑफ यू, एल ऑफ स्मॉल यू गिव्स कैपिटल यू. प्रूफ देखते हैं इसके एक एक करके. देन लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ सेकेंड डेरिवेटिव ऑफ यू विथ रिस्पेक्ट टू टी. यस, वी आर डिस्कसिंग पार्शियल डेरिवेटिव्स. इज इक्वल टू एस स्क्वायर लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ यू स्मॉल यू विच इज कैपिटल यू माइनस एस यू एट जीरो, तो एक्स रिमेन एज इट इज, टी इज जीरो, माइनस वहां पर ऑर्डिनरी डेरिवेटिव के लैपलास ट्रांसफॉर्म में वाई डैश एट जीरो कहा करते थे या एफ डैश एट जीरो कहा करते थे, तो यहां पर वही फर्स्ट डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी, यू टी एट जीरो, वेयर यू टी एक्स जीरो is del u by del t when t is 0, and Laplace transform of second order partial derivative of u with respect to x is d2u by dx square of Laplace transform of small u. तो ये जो चार results हैं इनको one by one हम प्रूव करते हैं. लेट अस सी फर्स्ट वन. वी वांट लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ डेल यू बाय डेल टी. सो अप्लाई डेफिनेशन ऑफ लैपलास ट्रांसफॉर्म. तो बाय डेफिनेशन ऑफ लैपलास ट्रांसफॉर्म वी गेट एल ऑफ डेल यू बाय डेल टी इज इक्वल टू इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो से इंफिनिटी कर्नल, दिस इज ई पावर माइनस एस टी कर्नल, एंड फंक्शन इज डेल यू बाय डेल टी डी टी. नाउ सी, इंटीग्रेशन इज विथ रिस्पेक्ट टू टी और उसके अंदर हमको दिख रहा है डेल यू बाय डेल टी, तो वी अप्लाई इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स. फर्स्ट फंक्शन लेट इट बी ई पावर माइनस एस टी एंड सेकेंड फंक्शन एस डेल यू बाय डेल टी. अभी जो सेकेंड फंक्शन हमने चूज किया है, ये चूज करने का कुछ रीजन है. जब हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट अप्लाई करते हैं तो द रूल सेज फर्स्ट इंटीग्रल ऑफ सेकेंड माइनस बिग इंटीग्रल के अंदर डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट इंटू इंटीग्रल ऑफ सेकेंड. तो ऐसा फंक्शन, सेकेंड फंक्शन चूज किया जाना चाहिए जिसका इंटीग्रल आसानी से मिल सके. तो और इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू टी की बात हो रही है, दिस इज डेल यू बाय डेल टी. तो जब इसका इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू टी किया जाएगा तो डेरिवेटिव एंड इंटीग्रेशन कैंसिल इच अदर और हमारे पास रहेगा स्मॉल यू. तो देयरफॉर वी चूज
del u by del t as second function. So apply integration by parts. First, e power minus st as it is, integral of second is u x t, u is function of x and t, with limit 0 say infinity, minus integral के अंदर डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट ई पावर माइनस एस टी का डेरिवेटिव ई पावर माइनस एस टी इंटू पावर का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी विच इज माइनस एस इंटू इंटीग्रल ऑफ सेकेंड इंटीग्रल ऑफ डेल यू बाय डेल टी इज यू फंक्शन ऑफ एक्स एंड टी. नाउ टेक लिमिट. तो व्हेन वी टेक लिमिट एज इन्फिनिटी देन e power minus infinity when we take limit as t tends to infinity, upper limit की बात कर रहे हैं. तो this e power minus infinity means 1 upon e power infinity which tends to 1 upon infinity which tends to 0. तो 0 into u will become 0. अपर लिमिट पर फंक्शन हो गया वैनिश. लोअर लिमिट पर देख लेते हैं. व्हेन इट इज जीरो टी टेंस टू जीरो तो ई पावर जीरो इज वन एंड इट इज यू एक्स जीरो. ये हो गया फर्स्ट टर्म. नाउ माइनस ऑफ माइनस बिकम प्लस. एस कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू टी की बात हो रही है. एस कांस्टेंट है, बाहर कर दिया, रह गया इंटीग्रल जीरो से इन्फिनिटी ई पावर माइनस एस टी u function of x and t dt. It is minus u x 0, s अपनी जगह. और यदि इसको observe करें तो this is integral 0 से infinity with kernel e power minus st into some function. तो it is nothing but Laplace transform of u, small u. Laplace transform of small u is nothing but capital U, which is function of x and s. So the result is L of del u by del t is equal to, इसको rearrange करके लिख लेते हैं, s और ये L of u x t is capital U minus u x and t is 0. So this follows result 1. It is similar to Laplace transform of function of one variable. Notation यहाँ पर capital U है, which is Laplace transform of, अब बार बार small u बोलने के बजाय capital U is Laplace transform of U. Small u बोलने के बजाय we'll say Laplace transform of U. Right? Big U is Laplace transform of little u, right? Now second result is Laplace transform of del u by del x is equal to d dx of big U. Let us see. By definition of Laplace transform, yes, del L by definition of Laplace transform, Laplace transform of del U by del X is equal to integral 0 to infinity e power minus st del U by del X dt. अब इसमें और पहले वाले इंटीग्रल में एक डिफरेंस है. यहां इंटीग्रल के अंदर पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है, यहां ये पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है. और इसके पहले जो रिजल्ट था हमने प्रॉब्लम सॉल्व किया तो वहां ये विथ रिस्पेक्ट टू टी था और इंटीग्रेशन भी विथ रिस्पेक्ट टू टी था, दोनों डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी और इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू टी. लेकिन अभी सेकेंड पार्ट में हम बात कर रहे हैं
डेरिवेटिव इज विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एंड इंटीग्रेशन इज विथ रिस्पेक्ट टू टी। और ये जो डेरिवेटिव है ये पार्शियल डेरिवेटिव है, तो हमने पढ़ा हुआ है लिबनिट्स रूल ऑफ डिफरेंशिएशन अंडर इंटीग्रल साइन। तो ये जो पार्शियल डेरिवेटिव अंदर आया है इसको लिबनिट्स रूल ऑफ डिफरेंशिएशन अंडर इंटीग्रल साइन की हेल्प से लिखा जा सकता है। डी डी एक्स ऑफ इंटीग्रल, दिस इज डी डी एक्स ऑफ इंटीग्रल, डी डी एक्स ऑफ इंटीग्रल e पावर माइनस एस टी फंक्शन u, एंड दिस इंटीग्रेशन इज विथ रिस्पेक्ट टू t। मेंशन करना चाहिए रीजन, बाय लिबनिट्स रूल ऑफ डिफरेंशिएशन अंडर इंटीग्रल साइन, यहां पर साइड में रीजन मेंशन करना चाहिए। नाउ इट इज डी डी एक्स ऑफ, यदि इंटीग्रल को ऑब्जर्व करें तो दिस इंटीग्रल इज नथिंग बट लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ u, एंड लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ u इज बिग यू। सो लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ डेल यू बाय डेल एक्स इज डी डी एक्स ऑफ बिग यू, और वी कैन से दैट इट इज डी डी एक्स ऑफ लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ यू। तो दिस इज सेकेंड रिजल्ट। नाउ थर्ड वन, लेट वी वॉन्ट टू प्रूव दैट लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव ऑफ यू विथ रिस्पेक्ट टू टी इज इक्वल टू सच टाइप ऑफ एक्सप्रेशन, सच टाइप ऑफ एक्सप्रेशन वी वॉन्ट टू प्रूव दिस। तो यहां जो सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव ऑफ यू विथ रिस्पेक्ट टू टी है तो उसमें से फर्स्ट ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव डेल यू बाय डेल टी को हम कुछ सिंबल दे देते से वी, लेट वी इज इक्वल टू डेल यू बाय डेल टी, देन वी कैन राइट एल ऑफ डेल टू यू बाय डेल टी स्क्वायर एज एल ऑफ पार्शियल सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव, तो उसको हम सेपरेट कर लेते डेल डेल टी ऑफ डेल यू बाय डेल टी, मतलब फर्स्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव फिर विथ रिस्पेक्ट टू टी ले रहे हैं। ऐसा करने का कुछ बेनिफिट है, देखिए L लैपलास ट्रांसफॉर्म, डेल डेल टी अपनी जगह, एंड दिस डेल यू बाय डेल टी जिसको हमने V से डिनोट किया था वो लिख दिया यहां पर, तो इट बिकम्स L लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ डेल डेल टी ऑफ V, और अभी हमने प्रूव किया ये लैपलास फर्स्ट पार्ट में लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी इज S पैरामीटर S लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ वी, वी विल बी फंक्शन ऑफ एक्स एंड टी माइनस वी व्हेन टी इज जीरो। ओके दिस इज बाय पार्ट वन। नाउ एस एज इट इज, एल एज इट इज, वी इज डेल यू बाय डेल टी रख देते हैं, v इज डेल यू बाय डेल टी माइनस v एज इट इज। अब देखो s एज इट इज, अब ये बन गया l ऑफ डेल यू बाय डेल टी, तो l ऑफ डेल यू बाय डेल टी के लिए फिर से पार्ट वन अप्लाई कर देते हैं, तो इट गिव्स s L of u minus u at t equal to 0, और ये जो सेकेंड टर्म है वो अपनी जगह minus v x 0, ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं, s into s s square L of u is big u minus ये s इसके साथ भी मल्टीप्लाई हुआ minus s u at t equal to 0 माइनस दिस वी इज नथिंग बट डेल डेल टी ऑफ यू, ये लिखा है डेल डेल टी ऑफ यू व्हेन टी इज जीरो, दैट इज दिस इज डेल
u by del t, x remain as it is and t is 0. So it can be written as u suffix t, partial derivative of u with respect to t. बाकी की टर्म सब अपनी एज इट इज लिखी हुई है, ये एज इट इज है, ये एज इट इज है. सो दिस इज सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव का लैपलास ट्रांसफॉर्म. रिकॉल करो, हम जरा रिकॉल करते हैं सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव का लैपलास ट्रांसफॉर्म फॉर सिंगल वेरिएबल के लिए. एल ऑफ एफ डबल डैश टी, ये क्या होता था, दिस इज इक्वल टू एस स्क्वायर कैपिटल एफ विच इज फंक्शन ऑफ एस माइनस माइनस एस एफ एट जीरो माइनस एफ डैश एट जीरो. ऐसा पढ़ा था हमने लैपलास ट्रांसफॉर्म सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल. अब इसको कंपेयर करो इसके साथ, यस इट इज एस स्क्वायर लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ यू माइनस एस फंक्शन व्हेन टी इज जीरो माइनस फंक्शन का फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव. अब यहां से पार्शियल डेरिवेटिव की बात हो रही है तो फंक्शन का पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी एट टी इक्वल टू जीरो. पैरेलल सिमिलर रिजल्ट है ऑर्डिनरी डेरिवेटिव्स के लिए और पार्शियल डेरिवेटिव्स के लिए व्हेन वी अप्लाई लैपलास ट्रांसफॉर्म. नाउ नंबर फोर, दिस शुड बी नंबर फोर, दिस शुड बी फोर. ओके, फोर्थ रिजल्ट प्रूव करना है हमको सेकेंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स. सेकेंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के लिए जब लैपलास ट्रांसफॉर्म लिया जाए तो इट इज इक्वल टू डी टू यू बाय डी एक्स स्क्वायर बिग यू. देखते हैं, लेट वी इज इक्वल टू डेल यू बाय डेल एक्स. तो हम डेल टू यू बाय डेल एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं डेल डेल एक्स ऑफ डेल यू बाय डेल एक्स. नाउ एल एज इट इज डेल डेल एक्स एज इट इज एंड दिस डेल यू बाय डेल एक्स इज वी. तो ये बन गया एल डेल डेल एक्स ऑफ वी. और अभी हमने प्रूव किया था सेकेंड पार्ट में लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स will be ordinary derivative of Laplace transform of the function. So it is d dx of Laplace transform of function v. Now put v, v is del u by del x, d dx of l of del u by del x. Ab l of del u by del x will be d dx of l of u, again by part 2. So ddx of l of u will be d2 by dx square of lu and lu is big U. So इस तरह से ये सब स्टैंडर्ड रिजल्ट्स के प्रूफ. दिस इज रिजल्ट 4. रिजल्ट 4. तो ये फोर स्टैंडर्ड रिजल्ट्स, दो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी के लिए है जो सिमिलर रिजल्ट्स है लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ डेरिवेटिव्स फॉर फंक्शन ऑफ सिंगल वेरिएबल के लिए, और दो है लैपलास ट्रांसफॉर्म फॉर डेरिवेटिव्स विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के लिए. तो वहां पर विल गेट डेरिवेटिव ऑफ लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ यू. Now let us see one example. Example 1.
solve del u by del t equal to 3 times del 2u by del x square. It is partial differential equation involving del u by del t and del 2u by del x square. Conditions given are u, x, t. When x is 0, the result is 0. Or u, x, t mein, when x is 5, the result is 0. And u, x, t mein, when t is 0, the result is sin pi x. So, using these conditions, we have to solve partial differential equation with the help of Laplace transform. So, given given differential equation is del 2u by del t is equal to 3 times del 2u by del x square. And the conditions are as mentioned above. Taking Laplace transform on both sides of equation 1. So, pehle le lete hain. L of del u by del t equal to 3 times L of del 2u by del x square. अभी जो हमने results prove किया, वो results use होंगे यहाँ, और वो independently as a theory prove the identities, prove the results, वो भी questions पूछे जाते हैं. L of del u by del t with respect to t है, तो ये similar to derivative of फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल के लैपलास ट्रांसफॉर्म के समान बिहेव करेंगे. सो इट इज एस लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ यू माइनस यू एट टी इक्वल टू जीरो. अब हम फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल की बात कर रहे हैं, तो जब एट टी इक्वल टू जीरो बोल रहे हो तो एक्स एज इट इज, क्योंकि हम बात ही डिफ्रेंशिएशन विथ रिस्पेक्ट टू टी के लिए कर रहे हैं, तो एक्स विल बी ट्रीटेड एज फिक्स्ड इक्वल टू थ्री टाइम्स. This is L of del 2u by del x square. अब एक ही जगह with respect to t का derivative भी दिख रहा है और with respect to x का derivative भी दिख रहा है. तो with respect to x के लिए तो simple सा है result. जितने order का partial derivative उतने order का ordinary derivative बन जाएगा. तो second order derivative with respect to x of L of u using results. चलिए symbol use कर लेते हैं. L of u is big U minus कंडीशन u when t is 0, ये यहाँ है कंडीशन, साइन पाई एक्स पुट कर दिया इसके लिए, इक्वल टू 3 टाइम्स सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव ऑफ बिग u विथ रिस्पेक्ट टू x. दिस l ऑफ u इज कैपिटल u, बिग u. इसको ठीक ठाक करते एक तरफ टर्म्स ले ले u से रिलेटेड, तो 3 d2 u by dx square, ये एस यू को उधर ले जा लेते हैं माइनस एस यू, और ये विदाउट यू है इसको रहने देते एक तरफ, माइनस साइन पाई एक्स डिवाइडिंग बाय 3 इसका कोफिशियंट 1 बनाने के लिए, तो वी गेट डी टू यू बाय डी एक्स स्क्वायर माइनस एस बाय 3 टाइम्स यू, ये यू बिग यू की बात हो रही है, इक्वल टू माइनस 1 बाय 3 साइन पाई एक्स. दिस इज सेकेंड ऑर्डर लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन. तो जब इसको सॉल्व करना हो तो इसके लिए फिर कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन और पर्टिकुलर इंटीग्रल देखना होता है. कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन के लिए ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स, ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स का नेचर देखते हुए वी राइट कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन. तो इसको ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखी जा सकती है एम स्क्वायर माइनस एम स्क्वायर, एक मिनट, ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखी जा सकती है एम स्क्वायर माइनस एस बाय 3 इक्वल टू 0. राइट साइड में शिफ्ट कर दो, एम स्क्वायर बन जाएगा एस बाय 3, तो एम हो जाएगा प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ एस बाय 3. इसका यूज करते हुए यस रूट्स ऑफ ऑक्सिलरी इक्वेशन आर
प्लस रूट एस बाय थ्री माइनस रूट एस बाय थ्री। तो ये रियल और डिस्टिंक्ट है। तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन इज ए ई पावर अंडर रूट एस बाय थ्री इंटू एक्स प्लस बी ई पावर माइनस अंडर रूट एस बाय थ्री इंटू एक्स, वेयर ए एंड बी आर कॉन्स्टेंट्स टू बी डिटरमाइंड। ये तो हो गया कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। पर्टिकुलर इंटीग्रल, यहां पर पर्टिकुलर इंटीग्रल के लिए यदि हम ऑपरेटर देखें तो इट इज डी टू कैपिटल डी टू माइनस एस बाय थ्री। यू को यदि रीराइट करें इसको इस तरह से, देखिए ये इक्वेशन को डी स्क्वायर माइनस एस बाय थ्री ऑपरेटिंग ऑन यू इज इक्वल टू राइट हैंड साइड जो भी है। तो पर्टिकुलर इंटीग्रल इज वन अपॉन डी स्क्वायर माइनस एस बाय थ्री ऑपरेटिंग ऑन राइट हैंड साइड। राइट हैंड साइड इज माइनस वन बाय थ्री साइन पाई एक्स, इस पर ऑपरेट कर देते हैं। नाउ टू सॉल्व दिस वी हैव टू रिप्लेस डी स्क्वायर बाय माइनस ए स्क्वायर। सो हियर ए इज पाई। अच्छा ये माइनस वन बाय थ्री पहले कॉन्स्टेंट है, बाहर कर दिया ऑपरेटर के। माइनस वन बाय थ्री बाहर करने के बाद वन अपॉन डी स्क्वायर माइनस एस बाय थ्री ऑपरेटिंग ऑन साइन पाई एक्स। नाउ रिप्लेस डी स्क्वायर बाय माइनस ए स्क्वायर, ए इज हियर पाई, सो इट इज माइनस पाई स्क्वायर माइनस एस बाय थ्री साइन पाई एक्स। यहाँ से माइनस, ये माइनस के साथ प्लस बन जाएगा, वन बाय थ्री वन अपॉन पाई स्क्वायर प्लस एस बाय थ्री इंटू साइन पाई एक्स। एलसीएम लेके थ्री पाई स्क्वायर प्लस एस अपॉन थ्री, ये थ्री के साथ डिवाइड हो गया, वो बच गया वन अपॉन एस प्लस थ्री पाई स्क्वायर इंटू साइन पाई एक्स। तो अब हमारे पास में कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन आ गया, पर्टिकुलर इंटीग्रल आ गया इस फॉर्म में, और कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन यहाँ है ही। तो देयरफॉर जनरल सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन टू, ये इक्वेशन टू का जनरल सॉल्यूशन, यू डिपेंडेंट वेरिएबल अभी यहाँ यू दिख रहा है, तो यू इज इक्वल टू सी एफ प्लस पी आई। तो सी एफ की जगह सी एफ का एक्सप्रेशन रख दो और पी आई की जगह पी आई का एक्सप्रेशन रख दो। नाउ दिस इज जनरल सॉल्यूशन एंड इट इज कैपिटल यू। कैपिटल यू इज लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ स्मॉल यू। अब वो जो कॉन्स्टेंट फाइंड करना है ना ए और बी, उसके लिए जो गिवन कंडीशंस है वो गिवन कंडीशंस पर लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑपरेट करते हैं। तो देखिए गिवन कंडीशंस पहले, गिवन कंडीशन है एल ऑफ जीरो टी। तो जब इस पर एल ऑपरेट करेंगे, यहां पर जब एल ऑपरेट करेंगे तो बन जाएगा बिग यू जीरो एंड टी विल ट्रांसफॉर्म टू पैरामीटर एस। और राइट हैंड साइड में जब एल लेंगे तो एल ऑफ जीरो इज जीरो, मीन्स बिग यू जीरो एस विल बी जीरो। जब यहां पर लैपलेस ट्रांसफॉर्म लेंगे, ये देखिए एल ऑफ यू जीरो टी विल बी बिग यू जीरो एस एंड राइट हैंड साइड में एल ऑफ जीरो इज जीरो। सिमिलरली सेकेंड कंडीशन का राइट हैंड साइड जीरो है, लैपलेस ट्रांसफॉर्म जब लेंगे लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ एल ऑफ फाइव टी, तो इट विल बिकम एल ऑफ यू फाइव टी विल बी बिग यू फाइव एज इट इज। एंड जो फंक्शन ऑफ टी था, जब लैपलेस ट्रांसफॉर्म लेंगे इट विल बी फंक्शन ऑफ पैरामीटर एस, और राइट हैंड साइड में जीरो है ही, लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ जीरो इज जीरो। सो दीज आर द कंडीशंस फॉर यू। क्यों ये सब करना पड़ा हमको? इक्वेशन थ्री में जो रिजल्ट है वो रिजल्ट ये बिग यू के लिए है। तो जब तक कि हमारे पास यू की कंडीशंस नहीं होती थी तो हम ए और बी फाइंड नहीं कर पाते थे। अब चलो फर्स्ट कंडीशन इंपोज करते हैं। फर्स्ट कंडीशन दिस वन, यू व्हेन एक्स इज जीरो यू इज जीरो। यहां रखो एक्स की वैल्यू जीरो, तो पावर में है
एक्स की वैल्यू जीरो रखने से ई पावर जीरो यानी वन हो गया, यानी बचा केवल ए। यहाँ पर एक्स की वैल्यू जीरो रखो, ई पावर जीरो विथ माइनस साइन है, उससे जीरो के कारण फर्क नहीं पड़ता। ई पावर माइनस जीरो इज वन, तो वहाँ बचा केवल बी। और यू खुद कैपिटल यू बिग यू इज जीरो, तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में हो गया जीरो इज इक्वल टू ए प्लस बी। तो ये फर्स्ट कंडीशन गिव्स जीरो इज इक्वल टू ए प्लस बी, इसको कुछ नंबर दे दिया वन। नो अप्लाई सेकेंड कंडीशन। सेकेंड कंडीशन सेज व्हेन एक्स इज फाइव देन यू इज जीरो, इंपोज दिस कंडीशन इन सॉल्यूशन। अब ये अब x की जगह 5 लिखा जाएगा, तो ये बन गया a e पावर अंडर रूट s बाय 3 इंटू 5 प्लस b, ये x की जगह 5 लिखा जाएगा e पावर माइनस अंडर रूट s बाय 3 इंटू 5 प्लस x की जगह 5 लिखा जाएगा, तो साइन 5 पाई। ये तो हो गया राइट हैंड साइड। एंड व्हेन x इज 5 u इज 0, तो ये पार्ट हो जाएगा जीरो। सो वी गेट जीरो इक्वल टू ए ई पावर फाइव टाइम्स अंडर रूट एस बाय थ्री प्लस बी ई पावर माइनस फाइव टाइम्स अंडर रूट एस बाय थ्री। अच्छा ये जो एक्स है ना, ये नहीं होना अभी यहाँ पर, ये जो एक्स है ये एक्स्ट्रा का है, ये नहीं चाहिए। ये नहीं चाहिए, हमने पुट कर दिया ना, x की वैल्यू 5 पुट कर दी है, प्लस 1 अपॉन s प्लस 3 पाई स्क्वायर साइन 5 पाई। अब देखो ये तो एज इट इज रहेगा, ये भी एज इट इज रहेगा, साइन 5 पाई। तो साइन 5 पाई मतलब ये x एक्सिस पर हुआ, और x एक्सिस पर साइन की वैल्यू 0 होती है, तो ये टर्म हो गई पूरी 0। तो इसको नंबर दे दिया इक्वेशन 2। अब इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को साइमल्टेनियसली सॉल्व किया जा सकता है। देखो दोनों के राइट हैंड साइड, दोनों का एक साइड ये लेफ्ट हैंड साइड में दोनों 0 और 0 है, तो जब भी हम कैपिटल ए और कैपिटल बी क्रैमर्स रूल से फाइंड करेंगे तो एक कॉलम 0 रहेगा, तो रिजल्ट्स ए इक्वल टू 0 बी इक्वल टू 0। इसको आप इंडिपेंडेंटली सॉल्व करके देख सकते हैं, वैल्यूज ऑफ ए एंड बी आर 0, ए इज 0, कलर चेंज करना होगा, वैल्यू ऑफ ए इज जीरो बी इज जीरो, कर दो इसको पुट इक्वेशन 3 में, तो ये जीरो हो गया यानी पूरी टर्म वैनिश हो गई, ये बी जीरो हो गया यानी पूरी टर्म वैनिश हो गई। तो बचा क्या, कैपिटल यू इज इक्वल टू 1 अपॉन एस प्लस 3 पाई स्क्वायर साइन पाई एक्स। इसको सब कलर्स को डिलीट कर देते हैं, ये आ गया। कैपिटल यू, ये तो कैपिटल यू है, हमको चाहिए था स्मॉल यू, टेकिंग इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म। सो इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ बिग यू इज इक्वल टू इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ दिस कंप्लीट राइट हैंड साइड। अब इनवर्स जो लैपलेस ट्रांसफॉर्म है वो फंक्शन ऑफ एस पर ऑपरेट करता है, तो बची हुई चीज कांस्टेंट होगी, साइन पाई एक्स इज कांस्टेंट, उसको बाहर कर दिया लीनियर प्रॉपर्टी से, एंड इट रिमेन्स एल इनवर्स ऑफ वन अपॉन एस प्लस थ्री पाई स्क्वायर। ये एल इनवर्स ऑफ वन अपॉन एस प्लस ए के फॉर्म में है, तो इट्स रिजल्ट इज ई पावर माइनस पाई स्क्वायर इंटू टी, एंड एल इनवर्स ऑफ यू इज यू यू एक्स टी, साइन पाई एक्स अपनी जगह पर है, और ये इसका रिजल्ट आया है एल इनवर्स का। सो फाइनल आंसर इज फंक्शन ऑफ एक्स एंड टी विच इज द सॉल्यूशन ऑफ गिवन पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन विद द कंडीशंस गिवन प्रॉब्लम इज साइन फाइव साइन पाई एक्स, फाइव वो स्टार्टिंग में था कहीं, हाँ यू एक्स टी साइन पाई एक्स इंटू ई पावर माइनस थ्री पाई स्क्वायर टी।
this is the answer. इस तरह से और भी प्रॉब्लम्स है इसमें, वो सॉल्व किए जा सकते हैं. और इसके साथ एप्लीकेशन ऑफ लैपलास ट्रांसफॉर्म, ये टॉपिक कंप्लीट होता है. फिर मिलेंगे कुछ नए टॉपिक्स के साथ. टिल देन टेक केयर, बाय बाय, जय गणित.